अगर गाइज आप लोगों को भी मोबाइल में यूट्यूब चलता है पर गाना नहीं बजता तो आप ये स्क्रीन पे चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले आप लोग मोबाइल का स्क्रीन खोल लेंगे। उसके बाद में सेटिंग में जाना है। आप लोग को सेटिंग में जाने के बाद सेटिंग में टैप करके स्क्रॉल करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप लोगों को सिस्टम मैनेजमेंट दिख रहा होगा, उस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आपको दिख रहा होगा रिसेट ऑप्शन। रिसेट ऑप्शन पर टैप करें। रिसेट ऑप्शन पर टैप कर रिसेट एल सेटिंग में करें और आप मोबाइल को अपना रिसेट कर दें। मोबाइल स्विच ऑफ होगा, अपने आप खुल जाएगा, सब हो जाएगा। आपका जीमेल में कुछ नहीं डिलीट होगा।